क्या आपने कभी किसी बिल्ली को दरवाजा खोलते देखा है? जी हाँ, सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक चालाक बिल्ली अपने पंजों से घर का गेट खोल देती है। इस क्यूट लेकिन हैरान कर देने वाले नजारे को देखकर लोग दंग रह गए हैं। एक बार वीडियो देखिए और कमेंट में बताइए, क्या आपकी बिल्ली भी इतनी स्मार्ट है? खोल स्नोवी, खोल खोल स्नोवी, खोल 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 स्नोवी।